गुड मॉर्निंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक. सो ऑन योर डिमांड वी स्टार्टेड ग्रुप डिस्कशन फॉर SBI PO एग्जामिनेशन एंड आई एम हैप्पी मोस्ट ऑफ यू आर वेरी वेरी एक्टिवली पार्टिसिपेटिंग इन ग्रुप डिस्कशन एंड द लेवल ऑफ डिस्कशन इज ऑल्सो गोइंग अप डे बाई डे एंड यू आर लर्निंग प्रोसेस इज ऑल्सो इम्प्रूविंग डे बाई डे. बट सम पीपल हैव क्रिएटेड फेक ग्रुप. I am surprised why they are not having confidence in their own brand or their name. Why they are misusing my name and my brand name. It is really surprising if they are really good people and they have good products because their intention is only to sell their products using my name. And if they are confident about their product, they should change the name of those groups to their product name. It will be in their interest, it will be interest of candidates. Those are by mistake joining those groups and losing their precious time. Work on ethics. So for the candidates, those are watching this video, my advice is simply check the group which you have joined. On Telegram, my group name is Anil Agarwal YouTube SBI Group Discussion. Check the name of spelling of the name. The spelling is A-N-I-L, Anil. Agarwal is A-G-G-A-R-W-A-L. These fake groups have changed the name and changed slight spellings, which is similar to my spelling and hence confusing the candidates. In one of the such group, they have used even my photograph. Another group, they are using my videos. So, how to check which one is a genuine Telegram group and which one is fake? Genuine Telegram group is now having 15,600 plus members. So, if you identify a group and members are 15,000 plus, that means you are in genuine group. And there you will find discussions happened last night. But if you are watching post of some products, that means it is a fake group because these products are offered by that fake person. So beware. Now, as far as topic is concerned on financial inclusion, I am happy your contents are improving day by day. But some additional content I am providing. First thing is, what is financial inclusion? Financial inclusion means a person is using either of these three products. One is bank account, second is insurance policy, third is unit of any mutual fund. If a person is having either of these three persons, that person is called financially included. When financial inclusion started in India? Formally, this started in 2005. By then UPA government and RBI issued the circular to financially include all the people, those are left over. The real effort towards financial inclusion started way back in 1969. Before 1969, Indian banking was only class banking. Only few privileged people were allowed to do banking in country. And the rural masses and the poor persons were not having any access to banks. Then Prime Minister Mrs. Indira Gandhi nationalized 19 biggest banks. Sorry, 14 biggest banks. And first nationalization took place in 1969. That was the time when banks started opening their branches in rural areas, semi-urban places, and the places those were unbanked, and hence allowed banking access to common man. So this was a first effort towards financial inclusion. But at that time, the name was not given as financial inclusion, because at that time, the only word given was the access of banking to masses. And that's why at that time slogan was conversion from class banking to mass banking. And banking grew thereafter. Since 1969,
till 2005, banking grew leaps and bounds. Number of banks opened the branches and all that. And after 2005, consolidation of banking started taking place. There was an oversupply of bank branches and banking services. And then the focus was shifted towards consolidation of banking, and formal word was coined as financial inclusion. That means the people, those are still not attached with the banking, they should be spotted, identified, and compulsorily attached with the banking. Thereafter, the present government changed the name of that scheme, financial inclusion, to Jan Dhan Yojana. Jan Dhan Yojana is nothing but change of a name of a old scheme named as financial inclusion. And the present government took it forward to make it 100% implementable. That means if the achievement under 2005 scheme was up to 94-95%, the rest of 5% gap was filled by Jan Dhan Yojana. So the today financial inclusion is completion of earlier efforts started since 1969. Now we are having a position where most of the people are having their bank account. Although effort is that 100% of populace is covered, but always for certain percentage is left over. अब यही बातें हम हिंदी में करेंगे. हमने ग्रुप डिस्कशन का सिलसिला जारी किया और टेलीग्राम पे एक ग्रुप बनाया. बहुत ही सक्सेसफुल हमारे डिस्कशंस चल रहे हैं और डे बाय डे जो मैच्योरिटी लेवल है, जो क्वालिटी ऑफ थॉट्स है, वो इम्प्रूव होता जा रहा है और वही उसका मकसद था. अब इसमें कुछ लोग जो फेक हैं, जिनके पास अपना कुछ नहीं है, उन्होंने मेरे नाम से फेक टेलीग्राम ग्रुप बना डाले और कई बेचारे सब्सक्राइबर गलत फहमी का शिकार होके उन ग्रुप्स के मेंबर बन गए और उनका टाइम वेस्ट हो गया. और अब वो देख रहे हैं कि ये ग्रुप इस इंटेंशन से बनाएंगे कि उन्होंने अपने प्रोडक्ट बेचने हैं. अब उन्होंने अपने प्रोडक्ट के एडवर्टीजमेंट उन ग्रुप्स में डालने शुरू कर दिए. अगर उन लोगों को अपने प्रोडक्ट पे इतना भरोसा है या वो वास्तव में अच्छे प्रोडक्ट हैं, तो उनको अपने नाम से ग्रुप बनाना चाहिए. लोगों को दूसरा नाम इस्तेमाल करके क्यों वो गुमराह कर रहे हैं. मगर मेरे सब्सक्राइबर्स को मेरी सलाह यह है कि आपको अपने ग्रुप का नाम चेक करना है और उसमें ये देखना है कि जो ग्रुप का नाम क्या अनिल अग्रवाल यूट्यूब SBI ग्रुप डिस्कशन है, और वहाँ पर स्पेलिंग होनी चाहिए अनिल अग्रवाल की, AnilAGGARWL. और इसमें आपने ध्यान ये देना है कि जो अग्रवाल में AGG है जेन्युइन ग्रुप में, फेक ग्रुप्स में सिंगल जी है, या अग्रवाल की स्पेलिंग उल्टी पुल्टी उसमें की गई है पर स्पेल वो अग्रवाल ही कर रहे हैं. तो ये आपने ध्यान देना, अगर ऐसा कोई ग्रुप आपने ज्वाइन कर लिया उससे आप बाहर निकल जाइए. और दूसरा चेक है जेन्युइन टेलीग्राम ग्रुप को चेक करने का कि अब उसमें मेंबर 15,600 से अधिक हो चुके हैं. तो जिस ग्रुप में 15,000 से अधिक मेंबर है वही जेन्युइन ग्रुप है. तो जेन्युइन ग्रुप के ही मेंबर रहे और अपने दोस्तों को और लोगों को भी इस बारे में जानकारी दें. और मुझे खुशी है कि बहुत अच्छे लेवल पे डिस्कशन चल रहा है. जो लोग अभी तक इससे नहीं जुड़े हैं ग्रुप से, वो अभी भी जुड़ सकते हैं. ग्रुप का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया आपको. और आसान है इसको ढूंढना, अनिल अग्रवाल आपने टाइप करना है, अग्रवाल के स्पेलिंग में GG लगाना है, AGGARWL SBI ग्रुप डिस्कशन डालना है. आपको ग्रुप वहां नजर आएगा, 15,000 से अधिक मेंबर का अगर ग्रुप है वो, तो वो ग्रुप आपने ज्वाइन कर लेना. आप फाइनेंशियल इंक्लूजन में कुछ एडिशनल इनपुट मैं आपको दे रहा हूँ, बाकी आपके इनपुट्स अच्छे थे. सबसे पहली चीज ये, फाइनेंशियल इंक्लूजन कब स्टार्ट हुआ इंडिया में? 2005 में जो उस समय की UPA गवर्नमेंट थी, उसने इस कंसेप्ट को इंट्रोड्यूस किया और 2005 से सभी बैंक इसके अंदर जी जान से लग गए, क्योंकि RBI ने इसके ऊपर गाइडलाइंस जारी की 2005 में. मगर जो इसकी सही बिगिनिंग हम देखते हैं वो है 1969.
1969 में देश के सबसे बड़े 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया उस समय की प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने, और वो टर्निंग पॉइंट था इस कंट्री के लिए, क्योंकि उससे पहले जो बैंकों की एक्सेस थी सिर्फ अमीर लोगों को थी, और इसको हम बोलते थे क्लास बैंकिंग, सिर्फ जो चंद अमीर लोग हैं वही बैंकिंग कर सकते थे। इसको मास बैंकिंग में कन्वर्ट किया नेशनलाइजेशन ने, और राष्ट्रीयकृत बैंकों के बनने के बाद इन बैंकों ने अपनी शाखाएं रूरल एरियाज, सेमी अर्बन एरियाज, अनबैंक्ड एरिया में खोलनी शुरू की, और मैसिव एक्सपेंशन हुआ बैंकिंग का 1969 से 2005 तक, और जगह जगह बैंक खुल गए, और हर उस व्यक्ति को बैंक की एक्सेस मिल गई जो कभी बैंक में नहीं गया था। वो रियल फाइनेंशियल इंक्लूजन था, पर उस समय इसका नाम फाइनेंशियल इंक्लूजन नहीं था, उस समय इसका नाम था क्लास बैंकिंग टू मास बैंकिंग। उसके बाद ये पाया गया कि बैंक इतने ज्यादा एक्सपैंड हो गए हैं, मगर अभी भी कुछ लोग ऐसे रह गए हैं जिनका इंक्लूजन नहीं हुआ। तो फाइनेंशियल इंक्लूजन की डेफिनेशन बनाई गई, और डेफिनेशन ये थी कि ऐसा व्यक्ति जिसके पास इन तीन चीजों में से एक चीज होनी चाहिए, या तो बैंक अकाउंट हो, या कोई इंश्योरेंस की पॉलिसी हो, या म्यूचुअल फंड के कोई यूनिट्स हो, अगर उसके पास तीनों में से एक प्रोडक्ट है तो वो व्यक्ति फाइनेंशियली इंक्लूड कहलाएगा। तो जो लोग फाइनेंशियली एक्सक्लूडेड थे उनको टारगेट बनाकर बैंकिंग सिस्टम के साथ या म्यूचुअल फंडों के साथ या इंश्योरेंस कंपनीज के साथ जोड़ा गया। तो तीनों तरह की संस्थाओं ने फाइनेंशियल इंक्लूजन स्टार्ट किया। इंश्योरेंस कंपनीज ने इंश्योरेंस यूनिट्स बेच के, म्यूचुअल फंडों ने यूटीआई ने यूटीआई की यूनिट्स बेच के, और बैंकों ने अकाउंट खोल के। तो ये फाइनेंशियल इंक्लूजन है, 2005 से इसका शुरुआत हुई। बैंकों को ये टास्क दिया गया, रिजर्व बैंक ने अपना सर्कुलर जारी किया, गाइडलाइंस जारी की, और यहाँ पर बीसी कंसेप्ट को भी साथ में लाया गया, बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट, कि जो काम बैंक नहीं कर पाएंगे वो बीसी मॉडल के अंतर्गत बैंकों से जोड़ दिए जाएंगे कस्टमर्स, और ये सिलसिला चलता रहा। उसके बाद प्रेजेंट गवर्नमेंट ने इस स्कीम का नाम बदल के कर दिया जनधन योजना। जो एग्जिस्टिंग फाइनेंशियल इंक्लूजन चल रही थी उसका नया नाम दिया जनधन योजना, और उसके अंदर एक एग्रेसिव कॉल दी कि बिल्कुल 100% अचीव करना। अगर कोई भी बचा कुचा रह गया, क्योंकि 94% तक अचीवमेंट उससे पहले हो चुकी थी, तो जो 5-6% लोग रह गए थे उनको इसके अंदर जनधन योजना में कवर किया गया। और एक ऐसी सिचुएशन आई जहां लगभग 100% अब हमारे जो लोग हैं उनके अकाउंट खुल गए। तो ये टोटल फाइनेंशियल इंक्लूजन है। काफी विचार आपने ऑलरेडी दे दिए थे, वो मैं रिपीट नहीं कर रहा हूं। जो मेरे एडिशनल इनपुट थे वो मैंने इस वीडियो में आपको दिए। गॉड ब्लेस यू ऑल।